तो यश भाई, आज की इस बिल्ड में हम लोग ने इंटेल i3 यूज़ किया है, तो इसमें हम लोग ने क्या क्या और कंपोनेंट्स यूज़ किए? इसमें i3 10100 यूज़ किया हुआ है प्रोसेसर। जो मदरबोर्ड है गीगाबाइट का 410mAh V2 और इसके अंदर रैम है किंगस्टन 8GB DDR4 ओके और 120GB SSD प्लस 1TB हार्ड डिस्क जो अंदर लगी हुई है और कैबिनेट है RGB, ये नॉर्मल RGB है। ओके और PSU हम लोग ने कौन सा यूज़ किया है? PSU यूज़ किया है नॉर्मल सर्कल का। ओके, तो टोटल बिल्ड का हमें क्या प्राइस पड़ा है? 28,000 में i3 का पूरा बिल्ड हो जाएगा। पूरा सेटअप के साथ। ओके, तो वैसे ये था पूरा पीसी बिल्ड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड ऑल योर विशेस कम टू।